नमस्कार, जय श्री राम। श्री राम चरित मानस अखंड पाठ की ये सुखद यात्रा आ पहुंची है 16वें पड़ाव पर। बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है ये राम कथा का। श्री राम ने शिव धनुष को, उस महापिनाक को, तिनके के समान बड़ी ही आसानी से दो टूक कर दिया है। जानकी जी की प्रसन्नता का तो कोई पारावार ही नहीं है। नगरवासी भी एक तरफ हर्षोल्लास से झूम उठे हैं, तो अचानक ही दूसरी ओर धनवा भंजन की गर्जना से चारों ओर ब्रह्मांड में रणभेरी सी बज उठी। परशुराम जी भी दौड़े चले आए हैं देखने के लिए कि क्या हुआ है। यज्ञशाला में सहसा युद्ध भूमि का सा माहौल बन गया है। तो आगे चल के क्या होता है आज देखते हैं आगे की कथा में। नाथ शंभु धनु भंजन हारा, होई ही के एक दास तुम्हारा। आय सुकाह कहिए किन मोही, सुनिर साय बोले मुनि को ही। सेवक सो जो करे सेवकाई, हर करनी कर कर लड़ाई। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सोर पुमोरा। सो बिल गाओ बिहाय समाजा, न तमारे जय हि सब राजा। सुन मुन बचन लखन मुसुकाने, बोले पर सुधरहि अपमाने। बहु धन ही तोरी लड़काई, कबहु न असिरस कीन्ही गोसाई। एहि धन पर ममता के ही है तू, सुनीर साय कह भृगुकुल के तू। रे नृप बालक काल बस, बोलत तुहि न संहार। धनु ही सम त्रिपुरार धनु, विदित सकल संसार। लखन कहा हसि हमरे राना, सुनहु देव सब धनुष समाना। काछति लाभ जून धनु तोरे, देखा राम नयन के घोरे। छुअत टूट रघुपति हुन दोसु, मुन बिनु काज करिय कत रोसु। बोले चितै परसु की ओरा, रे सठ सुने सुभाव न मोरा। बालक बोले बधौ नहीं तोही, केवल मुनि जड़ जानही मोही। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, विपुल बार महिदेवन दीन्ही। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलोक महीप कुमारा। मातु पितहि जन सोच बस, करसि महीस किशोर। गर्भन के अर्भक दलन, परसु मोर अति घोर। बिहसि लखन बोले मृदु बानी, अहो मुनि सुमहा भट मानी। पुनि पुनि मोहि देखाव कुठारू, चाहत उड़ावन फूके पहारू। इहां कुम्हर बतिया को नाही, जेतर जनी देख मर जाही। देख कुठार सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। भृगुसुत समझी जनेऊ बिलोकी, जो कछु कहु सहु रिस रोकी। सुर महि सुर हरि जन अरु गाई, हमरे गिन्ह पर न सुराई। बधे पाप अप कीरति हारे, मारत हूँ पापरिय तुम्हारे। कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारे,
धरहु धनु बाल कुठारा। जो बिलो के अनुचित कहेउ क्षमहु महामुनि धीर। सुनि सरोष भृगु बंस मनि ओले गिरा गभीर। कौशिक सुनहु मंद यह बालक कुटिल काल बस निज कुल घालक। भानु बंस राकेश कलंकु निपट निरंकुश अबुध असंकु। काल कवल हो यही छन माही कहूं पुकारे खोरी मोहि नाही। तुम हट कहूं जो चाहूं मारा कही प्रताप बल रोषु हमारा। लखन कहे मुनि सुजसु तुम्हारा तुम ही अछत को बरने पारा। अपने मुह तुम आपनी करनी बार अनेक भांति बहु बरनी। नहीं संतोषु तपुनि कछु कहहु जनिरिस रोके दुसह दुख सहहु। वीर व्रति तुम धीर अछोभा गारी देत न पावहु शोभा। सूर समर करनी करही कही न जना वही आप। विद्यमान रन पाई रिपु कायर कथही प्रताप। तुम तो कालो हाक जनु लावा बार बार मोहि लागे बुलावा। सुनत लखन के बचन कठोरा परसु सुधार धरे उकर घोरा। अब जन दे दोसु मोहि लोगु कटुबादी बालक बध जोगु। बाल बिलो के बहुत में बाचा मर निहार भासाचा। कौशिक कहा क्षमिया अपराधु बाल दोष गुण घन ही न साधु। खर कुठार में अकरुन कोही आगे अपराधी गुरु द्रोही। उत्तर देत छोड़ऊ बिनु मारे केवल कौशिक सील तुम्हारे। न तय ही काटे कुठार कठोरे गुरही उरिन होते उषम थोरे। गाधि सुनो कह हृदय हसी मुनि ही हरियर सूझ। अयमय खांड न उखमय अजहू न बूझ अभूझ। कहे उलखन मुनि सील तुम्हारा को नहीं जाबित संसारा। माता पितहि उरिन भयनी के गुरन रिन रहा सोच बड़ जी के। सोजनु हमरे ही माथे काढ़ा दिन चल गए ब्याज बड़ बाढ़ा। अब आनी व्यवहारिया बोली तुरत देऊ मैं थैली खोली। सुनि कटु बचन कुठार सुधारा हाय हाय सब सभा पुकारा। भृगुबर परसु देखावहु मोही विप्र विचार बचाऊ नृप द्रोही। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े द्विज देवता घर ही के बाढ़े। अनुचित कहे सब लोग पुकारे रघुपति सयन ही लखनु निवारे। लखन उतर आहुति सरिस भृगुबर को पुकृसानु। बढ़त देख जल सम बचन बोले रघुकुल भानु। नाथ करहु बालक पर छोहु सूध दूध मुख करिय न कोहु। जो पे प्रभु प्रभाव कछु जाना
बराबर करत आयाना, जो लड़का कछु अचगर करही, गुरु पितु मातु मोद मन भरही। करिय कृपा शिशु सेवक जानी, तुम समसील धीर मुनि ज्ञानी। राम बचन सुन कछुक जुड़ाने, कही कछु लखन बहुर मुस्काने। हसत देख लख शिखर व्यापी, राम तोर भ्राता बड़ पापी। गौर शरीर श्याम मन माही, काल कूट मुख पर मुख नाही। सहज टेढ़ अनुहरै न तोही, नीचु मीचु सम देख न मोही। लखन कहे उहस सुनहु मुनि, क्रोध पाप कर मूल। जेहि बस जन अनुचित करही, चरही विश्व प्रतिकूल। मैं तुम्हार अनुचर मुनि राया, परिहर कोप करिया बदाया। टूट चाप नहीं जुर ही रिसाने, बैठिया हो ही पाय पिराने। जो अति प्रिय तो करिए उपाय, जोरिय को बड़ गुनी बुलाई। बोलत लखनी जनक डेराही, मष्ट करहु अनुचित भल नाही। थर थर का पही पुर नर नारी, छोट कुमार खोट बड़ भारी। भृगुपति सुन सुन निर्भय बानी, रिस तन जरै होई बलहानि। बोले राम ही देई निहोरा, बचाओ बिचार बल लघु तोरा। मनु मलीन तनु सुंदर कैसे, विषरस भरा कनक घट जैसे। सुनि लक्ष्मण बिहसे बहुरी, नयन तरे रे राम। गुरु समीप गवने सकुचे, परिहर बानी बाम। अति विनीत मृदु शीतल बानी, बोले राम जोर जुग पानी। सुनहु नाथ तुम सहज सुजाना, बालक बचनो करिया नहीं काना। बर रे बालक एक सुभाऊ, इनही न संत विदुषही काऊ। तेही नाहि कछु काज बिगारा, अपराधी मैं नाथ तुम्हारा। कृपा कोप बधु बंधव गुसाई, मो पर करिय दास की नाई। कहिय बेग जेह विधि से जाई, मुनि नायक सोई करो पाई। कह मुनि राम जाई रिस कैसे, हजहूं अनुज तव चितव अनैसे। एहि के कंठ कुठारु न दीन्हा, तो मैं काह को पुकरे कीन्हा। गर्भ स्रवही अव निप्रवनी, सुन कुठार गति घोर। परसु अछत देखौ जियत, बैरी भूप किशोर। बहै न हाथु दहै रिस छाती, भाकुठारु कुंठित नृप घाती। भयउ बाम विधि फिरेउ सुभाउ, मोरे हृदय कृपा कसिकाऊ। आज दया दुख दुसह सहावा, सुनि सौमित्र बिहसि सिरु नावा। बाऊ कृपा मूरति अनुकूला, बोलत बचन झरत जनु फूला। जो पै कृपा जरिहि मुनि गाता, क्रोध भय तनु राख बिदाता। देखु जनक हठि बालकु एकु, कीन्ह
चाहत जड़ जमपुर गेहूँ, बेगी करहु किन आखिन ओटा, देखत छोट खोट नृपु ढोड़ा, बिहसे लखनु कहा मन माही, मुंदे आखी कतहु को नाही। परशुराम तब राम प्रति बोले उर अति क्रोध, शंभु सरासनु तोरे सठ करसी हमार प्रबोधु। बंधु कहै कटु सम्मत तोरे, तू छल विनय करसी कर जोरे, करु परितोषु मोर संग्रामा, नाही त छाड़ कहा उबरामा। छल तज करहि समर शिव द्रोही, बंधु सहित नत मारो तो ही। भृगुपति बकही कुठार उठाए, मन मुसुकाही राम सिर नाए। गुनह लखन कर हम पर रोषु, कतहु सुधाए हुते बड़ दोषु। टेढ़ जान सब बंदे काहू, बक्र चंद्र महि ग्रसै न राहू। राम कहे उरिस तजिय मुनीसा, कर कुठारु आगे यह सीसा। जेहिरिस जाए करिय सोई स्वामी, मोहि जानिय आपन अनुगामी। प्रभु ही सेवक ही समरु कस, तजहु विप्र बर रोसु। बेशु बिलोके कहे सिक्षु, बालक हू नहीं दोसु। देखि कुठार बान धर धारी, भयलर कही रिस बीरु बिचारी। नाम जान पै तुम्हि न चिन्हा, वंश सुभाए उतरु तेहि दीन्हा। जो तुम आते हो मुनि की नाई, पदरत सिर से सुधरत गोसाई। क्षमहु चूक अनजानत केरी, चहिय विप्रोर कृपा घनेरी। हम ही तुम ही सर बर कसिना था, कहू न कहा चरण कह माथा। राम मात्र लघु नाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तुम्हारा। देव एक गुण धनुष हमारे, नव गुण परम पुनीत तुम्हारे। सब प्रकार हम तुम संहारे, क्षमहु विप्र अपराध हमारे। बार बार मुनि विप्र पर कहा राम सन राम, बोले भृगुपति सरुष हसे, तहु बंधु सम बाम। निपट द्विज कर जान ही मोही, मैं जस विप्र सुनावहु तो ही। चाप श्रुवा सर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृसानु। समिधि सेन चतुरंग सुहाई, महामहीप भय पसुआई। मैं ही परसु काट बलि दीन्हे, समर जग्य जप कोटिन्ह कीन्हे। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे, बोलस निदर विप्र के भोरे। भंजे उचाप दाप बड़ बाढ़ा, अहमित मनहु जीत जग उठाड़ा। राम कहा मुनि कहु बिचारी, रिसत बड़ी लघु चूक हमारी। छुअत ही टूट पिनाक पुराना, मैं के ही हेतु करो अभिमाना।
जो हम निदर हैं विप्रबदे सत्य सुनहु भृगुनाथ तास को जग सुभट जेहि भय बस ना वही माथ देव दनुज भूपति भट नाना समबल अधिक हो बलवाना जौरन हमहि पचारे को लरहि सुखेन काल किन हो क्षत्रिय तनु धरि समर सकाना कुल कलंकुते ही पावर आना कहो सुभाव न कुल ही प्रसंसी अलहु डरहि नरन रघुवंशी विप्र वंश कैसी प्रभुताई अभय होई जो तुम्हें डराई सुनि मृदु गूढ़ बचन रघुपति के उघरे पटल पर सुधर मति के राम रमापति कर धन ले के चहु चाप मिटे संदेहु देत चाप आपु ही चली गयु परशुराम मन विस्मय भयउ जाना राम प्रभाव तब पुलक प्रफुल्लित गात जोरे पाने बोले बचन हृदय न प्रेमो अमात जय रघुवंश बनज बन भानु गहन दनुज कुल दहन कृसानु जय सुर विप्र धेनु हितकारी जय मद मोह कोह भ्रमहारी विनयशील करुणा गुण सागर जयति बचन रचना तिनागर सेवक सुखद सुभग सब अंगा जय शरीर छवि कोटि अनंगा करो काह मुख एक प्रशंसा जय महेश मन मानस हंसा अनुचित बहुत का ज्ञाता क्षमहु क्षमा मंदिर दो भ्राता कही जय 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 रघुकुल के तू भृगुपति गए बन ही तप हेतु अप भय कुटिल मही पडेराने जहाँ तह कायर गवही पराने देवन दीन ही दुंदु भी प्रभु पर बरसहि फूल हर्षे पुर नर नारी सब मिटी मोहमय सूल अति गह गहे बाजने बाजे सब ही मनोहर मंगल साजे जूथ जूथ मिली सुमुख सुनैनी करही गान कल कोकिल बयनी सुख विदेह बरनी न जाई जन्म दरिद्र मनहु निधि पाई विगत त्रास भय सीय सुखारी जनु विधु उदय चकोर कुमारी जनक कीन्ह कौसि कहि प्रणामा प्रभु प्रसाद धनु भंजे उरामा मोहि कृत कृत्य कीन्ह दोहु भाई अब जो उचित सो कहि गोसाई कह मुनि सुनु नर नाथ प्रवीना रहा विबाहु चाप आधीना टूटत ही धनु भयउ विबाहु सुर नर नाग विदित सब काहू तदपि जाए तुम करहु अब जथा वंश व्यवहारु बूझि विप्र कुल वृद्ध गुरु वेद विदित आचारु दूत अवधपुर पठवहु जाई आ नहि नृप दशरथ ही बुलाई मुदित राव कहि भले ही कृपाला पठे दूत बोले तेहि काला
बहुर महाजन सकल बुलाए, आए सबन सादर सिर नाए। हाट बाट मंदिर सुरबासा, नगरु समारहु चारहु पासा। हर्ष चले निज निज गृह आए, पुन परिचारक बोले पठाए। रचहु विचित्र बितान बनाए, सिर धर बचन चले सचुपाई। पठे बोली गुनी तिन नाना, जे बितान विधि कुशल सुजाना। विधि बंद तिन की नारंभा, बिरचे कनक कदल के खंबा। हरित मनिन के पत्र फल, पदुम राग के फूल। रचना देख विचित्र अति, मनु बिरंच कर भूल। बेनु हरित मनिमय सब कीन्हे, सरल सपरब पर नहीं चीन्हे। कनक कलित अहि बेली बनाई, लख नहीं परई सपरन सुहाई। तेहि के रच पच बंध बनाए, बिच बिच मुकुता दाम सुहाए। मानिक मरकत कुलिस पिरोजा, चीर कोर पच रचे सरोजा। किए भृंग बहुरंग बिहंगा, गुंजहि कूंजहि पवन प्रसंगा। सुर प्रतिमा खंभन गढ़ि काढ़ी, मंगल द्रव्य लिए सब टाढ़ी। चौके भांति अनेक उराई, सिंधुर मनिमय सहज सुहाई। सौरभ पल्लव सुभग सुठे, किए नील मणि कोरी। हेम बौर मरकत घवरी, लसत पाट मय डोरी। रुचे रुचिर बर पंद निवारे, मनहु मनोभव फंद सवारे। मंगल कलस अनेक बनाए, ध्वज पताक पट चमर सुहाए। दीप मनोहर मणिमय नाना, जाइन बरन विचित्र बिताना। जेहि मंडप दुलहिन बैदेही, सोबर नयस मति कबि केही। दूलहु राम रूप गुण सागर, सो बितानु तिहु लोक उजागर। जनक भवन कै शोभा जैसी, गृह गृह प्रतिपुर देखी तैसी। देहि तेरुहुति तेहि समय निहारी, तेहि लगहि भुवन दस चारी। जो संपदा नीच गृह सोहा, सो बिलोके सुर नायक मोहा। बसई नगर जेहि लच्छि करी, कपट नारि बर बेशु। तेहि पुर कै शोभा कहत, सकुचहि सारद सेशु। पहुँचे दूत रामपुर पावन, हर्षे नगर बिलोके सुहावन। भूप द्वार तिन खबरी जनाई, दशरथ नृप सुन लिए बुलाई। कर नाम तिन पाती दीन्ही, मुदित मही आप उठी लीन्ही। बार बिलोचत पाती, पुलक गात आई भर छाती। राम लखन और कर बर चीठी, रह गए कहत न खाटी मीठी। पुनि धर धीर पत्रिका बाजी, हर्षी सभा बात सुनी साची। खेलत रहे तहां सुधि पाई, आए भरत से
सहित हित भाई, पूछत अति स्नेह सकुचाई, तात कहाँ ते पाती आई। कुशल प्राण प्रिय बंधु दो, अहही कहहु केहि देश, सुनि स्नेह साने बचन, बाची बहुरी नरेश। सुनि पाती पुल के दो भ्राता, अधिक स्नेहु समात न गाता, प्रीति पुनीत भरत के देखी, सकल सभा सुख लहे उबिसेखी। तब नृप दूत निकट बैठारे, मधुर मनोहर बचन उचारे, भैया कहो कुशल दो बारे, तुम्हने कैन जनयन निहारे। श्यामल गौर धरे धनु भाथा, बैकिशोर कौशिक मुनि साथा, पहचानहु तुम कहु सुभाऊ, प्रेम विबस पुनि पुनि कहराऊ। जा दिन ते मुनि गए लिवाई, तब ते आजु साची सुधि पाई। कहु विदेह कवन विधि जाने, सुनि प्रिय बचन दूत मुस्काने। सुनहु महीपति मुकुट मणि, तुम सम धन्य न को, राम लखन जिनके तनय विश्व विभूषण दो। पूछन जो गुण तनय तुम्हारे, पुरुष सिंह तिहु पुर उजियारे, जिनके जस प्रताप के आगे, ससि मलीन रब शीतल लागे। तिन्ह कहा कहिए नाथ किम चिन्हे, देखिए रवि के दीप कर लीन्हे। सीय स्वयंबर भूप अनेका, टे सुभट एक ते का, शंभु सरासन काहु नटारा, हारे सकल वीर बरियारा। तीन लोक महजे भट मानी, सब कै सकत शंभु धनु भानी। सकई उठाए सरासुर मेरु, सोही हार गयउ करि फेरु। जेहि कौतुक शिव शैल उठावा, सोते ही सभा पराभव पावा। तहां राम रघुवंश मनि, सुनिए महामहिपाल, भंजे उचाप प्रयास बिनु, निमिगज पंकज नाल। सुनि सरोष भृगुनायक आए, बहुत भांति तिन आखी देखाए। देखि राम बलु निज धनु दीन्हा, कर बहु विनय गवनु बन कीन्हा। राजन राम अतुल बल जैसे, तेज निधान लखनु पुनि तैसे। कंपहि भूप बिलोकत जाके, जिम गज हरि किशोर के ताके। देव देखि तब बालक दो, अब ना आखि तर आवत को। दूत बचन रचन प्रिय लागी, प्रेम प्रताप वीर रस पागी। सभा समेत राव अनुरागे, दूतन देन निछावरे लागे। कही अनीति ते मुदहि काना, धर्म विचार सब ही सुख माना। तब उठि भूप वशिष्ठ कहो, दीन पत्रिका जाई। कथा सुनाए गुरही सब, सादर दूत बुलाई। सुनि बोले गुर अति
सुख पाए, पुण्य पुरुष कहो महि सुख छाए, जिम सरिता सागर महु जाही, यद्यपि ताहि कामना नाही, तिम सुख संपत्ति बिनहि बुलाए, धर्म सील पहि जाहि सुभाए, तुम गुरु विप्र धेनु सुर से भी, तसि पुनीत कौसल्या देवी, सुकृति तुम समान जग माही, भयो न है को होने उनाही, तुम ते अधिक पुण्य बड़का के, राजन राम सरिस सुत जाके, वीर विनीत धर्म व्रत धारी, गुण सागर बर बालक चारी, तुम कहो सर्व काल कल्याणा, सजहु बरात बजाई निशाना, चलहु बेग सुनि गुरु बचन, भले ही नाथ सिरुनाए, भूपति गवने भवन तब, दूतन वासुदेवाय, राजा सबुर निवास बुलाई, जनक पत्रिका बाची सुनाई, सुनि संदेश सकल हरसानी, अपर कथा सब भूप बखानी, प्रेम प्रफुल्लित राज ही रानी, मनहु सिखिन सुनि बारिद बानी, मुदित आशीष देहि गुर नारी, अति आनंद मगन महतारी, लेहि परस पर अति प्रिय पाती, हृदय लगाई जुड़ा वही छाती, राम लखन के कीरत करनी, बारही बार भूप बर बरनी, मुनि प्रसाद सिधाए, रानिन तब महिदेव बुलाए, दिए दान आनंद समेता, चले विप्र बर आशीष देता, जाचक लिए हकारी, दीन्ही निछावर कोटि विधि, चिरुजीवहु सुत चारे, चक्रवर्ति दशरथ के, कहत चले पहरे पटनाना, हर्षि हने गह गहे निशाना, समाचार सब लोगन पाए, लागे घर घर होन बधाए, भुवन चार दस भराओ छाहू, जनक सुता रघुबीर बियाहू, सुन शुभ कथा लोग अनुरागे, मग गृह गली सवारन लागे, यद्यपि अवध सदैव सुहावनी, रामपुरी मंगलमय पावनी, तदपि पिके प्रीति सुहाई, मंगल रचना रची बनाई, ध्वज पताक पट चामर चारू, छावा परम विचित्र बजारू, कनक कलश तोरण मनि जाला, हरद दूब दधि अक्षत माला, मंगलमय निज निज भवन, लोगन रचे बनाए, बीथी सींची चतुर सम, चौके चारु पुराई, जहाँ तह जूथ जूथ मिले भामिनी, सजनव सप्त सकल दुति दामिनी, विधु बदनी मृग सावक लोचनी, निज स्वरूप रतिमानु विमोचनी, गावहि मंगल मंजुल बानी, सुनि कल रव कल कंठी लजानी, भूप भवन किम जाई बखाना, विश्व विमोहन रचिउ बिताना।
मंगल द्रव्य मनोहर नाना, राजत बाजत विपुल निशाना। कतहु बिरधंधी उच्च रही, कतहु वेद धुनि भूसुर करही। गाव ही सुंदर मंग गीता, लय लय नाम राम हरु सीता। बहुत उछाहु भवनु अति थोरा, मानहु उमंग चला चहु ओरा। शोभा दशरथ भवन कई, को कभी बर नहीं पार। जहां सकल सुर शीश मणि, राम लीन अवतार। भरत सकल साहनी बुलाए, आय सुदीन मुदित उठ धाए। रुचि रुचि जीन तुरग तिन्ह साजे, बरन बरन बरबाज बिराजे। सुभग सकल सुठ चंचल करनी, आयव जरत धरत पग धरनी। नाना जातिन जाहि बखाने, निदरि पवन जनु चहत उड़ाने। तिन सब छयल भय असवारा, भरत सरिस बयराज कुमारा। सब सुंदर सब भूषण धारी, कर सर चाप तून कटि भारी। छरे छबीले छयल सब, सूर सुजान नवीन। जुग पद चर असवार प्रति, जे असि कला प्रवीण। बांधे बिरद बीर रन गाढ़े, निकस भये पुर बाहिर ठाड़े। फिर ही चतुर तुरग गति नाना, हर्षहि सुनि सुनि पनव निशाना। रथ सारथिन विचित्र बनाए, ध्वज पताक मणि भूषण लाए। चवर चारु किन किन धुनि करही, भानु जान शोभा अपहरही। साँव करन अगणित हय होते, ते तिन्ह रथन सारथिन जोते। सुंदर सकल अलंकृत सोहे, जिनही बिलोकत मुनि मन मोहे। जे जल चलहि थलहि किनाई, ताप न बूढ़ बेग अधिकाई। अस्त्र शस्त्र सब साज बनाई, रथी सारथिन लिए बुलाई। चढ़ चढ़ रथ बाहिर नगर, लागी जुरन बरात। होत सगुन सुंदर सबही, जो जेहि कारज जात। कलित कर बरन परी अंबारी, कही न जाहि जेहि भांति सवारी। चले मत गज घंट बिराजी, मनहु सुभग सावन घन राजी। बाहन पर अनेक विधाना, सिबका सुभग सुखासन जाना। तिन चढ़ी चले विप्र बर वृंदा, जन तनु धरे सकल श्रुति छंदा। मागध सूत बंदी गुण गायक, चले जान चढ़ी जो जही लायक। बेसर ऊंट वृषभ बहु जाति, चले वस्तु भर अगणित भांति। कोटिन कांवर चले कहारा, विविध वस्तु को भरने पारा। चले सकल सेवक समुदाई, निज निज साजु समाजु बनाई। सबके उर निर्भर हरषु, पूरित पुलक शरीर। कबही देखि बे नयन भरी, राम लखन दो वीर।
गरजहि गज घंटा धुनि घोरा, रथ रव बाजे हिंस चहु ओरा, निदरि घनहि घुम्म रहि निसाना, निज पराए कछु सुनिय न काना। महावीर भूपति के द्वारे रज होई जाए पशान पबारे, चढ़ी अटारे न देखहि नारी, लिए आरती मंगल थारी। गावहि गीत मनोहर नाना, अति आनंदु न जाई बखाना। तब सुमंतु स्यंदन साजी, जो तेरा बिहय निंदक बाजी। दो रथ रुचिर भूप पहियाने, नहीं सारद पही जाहि बखाने। राज समाजु एक रथ साजा, दूसर तेज पुंज अति भ्राजा। तेहि रथ रुचिर वशिष्ठ कहूं, हर्ष चढ़ाई नरेसु। आप चढ़े उस्यंदन सुमिर, हर गुर गौर गणेशु। सहित वशिष्ठ सोह नृप कैसे, सुर गुर संग पुरंदर जैसे। कर कुल रीति वेद विधि राउ, देखि सब ही सब भांति बनाउ। सुमिर राम गुर आयस पाई, चले नृपति शंख बजाई। हर्षे विबुध बिलोके बराता, बरषहि सुमन सुमंगल दाता। भयउ कोलाहल हय गय गाजे, व्योम बरात बाजने बाजे। सुर नर नार सुमंगल गाई, सरस राग बाजहि सहनाई। घंट घंट धुनि बरनि न जाहि, सरव करहि पाएक फहराहि। करहि विदूषक कौतुक नाना, हास कुशल कल गान सुजाना। तुरग नचावहि कुंवर बर, अकनि मृदंग निसान। नागर नट चित वहि चकित, डगहि न तल बंधान। बनै न बरनत बनी बराता, होहि सगुन सुंदर शुभदाता। चारा चाशु बाम दिसि लेई, मनहु सकल मंगल कहि देई। दाहिन काग सुखेत सुहावा, नकुल दरसु सब काहू पावा। सानुकूल बहत्र विध बयारी, सघट सबाल आव बरनारी। लोवा फिर दरसु देखावा, सुर भी सन्मुख से सुही पियावा। मृगमाला फिर दाहिनी आई, मंगल गण जनु दीन्ही देहाई। क्षेम करी कह क्षेम बिसेखी, श्यामा बाम सुतरु पर देखी। सन्मुख आयउ दधि अरुमीना, कर पुस्तक दुई विप्र प्रवीना। मंगलमय कल्याणमय, अभिमत फल दातार। जनु सब साचे होन हित, भये सगुन एक बार। मंगल सगुन सुगम सब ताके, सगुन ब्रह्म सुंदर के। राम सरिस बरु दुलहिन सीता, समधि दशरथ जनक पुनीता। सुनियस ब्याहु सगुन सब नाचे, अब कीन्हे बिरंचे हम साचे। एह विधि कीन्ह बरात पयाना, हय गज गाजहि हने निसाना। आवत जाने भानुकुल के तू, सरित जनक बन।
बंधाए से तू, बीच बीच बरबास बनाए, सुरपुर सरस संपदा छाए, असन सयन बर बस सुहाए, पावहि सब निज निज मन भाए, नित नूतन सुख लखि अनुकूले, सकल बरातिन मंदिर भूले, आवत जाने बरात बर, सुनि गह गहे निसान, सज गज रथ पद चर तुरग, लेन चले अगवान। जय श्री राम। तो अब एक बार फिर समय आ गया है दसवें मास पारायण विश्राम का। हम अब तक 304 दोहों तक की कथा पढ़ चुके हैं। कल पुनः भेंट होगी आपसे अपनी इस अखंड पाठ की यात्रा में। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, सुनते रहिए, चलते रहिए मेरे साथ अंत तक इस यात्रा में। नमस्कार। जय श्री राम। जय भारत।